बंसी वट में आपका हार्दिक स्वागत है। बंसी वट के नीचे बैठकर श्री कृष्ण अपने सखाओं के संग भोजन किया करते हैं, इसलिए यहाँ के साधु संतों को भोजन कराने व अच्छे फल की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पे प्रसाद वितरण हो रहा है। विदेशी पर्यटक आए हुए हैं, बहुत सारे विदेशी भक्त, पर्यटक नहीं बोल सकते, भक्त बोल सकते हैं। चंदन लगा रखा सबने, महादेव के साथ हर महादेव। और बंसी वट एक जगह है जहाँ पे पेड़ों में से आवाज़ आती है। भैया बंसी वट किधर है? बंसी वट इधर ही, तो इधर ही है बंसी वट। तो फर्स्ट टाइम मैं बंसी वट जा रहा हूँ, जहाँ से पेड़ में से बंसी की आवाज़ आती है। सुनने में काफ़ी अटपटा लगता है। अब देखते हैं, बताते हैं रियल है या फेक है। सारी चीज़ आपको वीडियो में मिल जाएगी, बने रहना वीडियो में। जो चैनल पे नए हैं, चैनल को लेना सब्सक्राइब। बंसी वट में आपका हार्दिक स्वागत है। नंदिनी निराशित गौशाला बंसी वट। तो यहाँ पे गौशाला भी है बहुत बड़ी, तो कान रख के सुनना पड़ता है, उसमें आवाज़ आती है बंसी की। और ये जगह है बंसी वट। तो भगवान श्री कृष्ण यहाँ पे अपनी गाय चराने आते थे, लीलाएं की हैं बंसी वट। और बंसी वट में रास भी होता है, पंचकूप। आगे बहुत भीड़ लगी हुई है बंसी वट। तो यहाँ पे राधे राधे, देख सकते हो कितनी भीड़ है बंसी वट। तो आ चुके हैं बंसी वट और गाड़ी को खड़ी कर देते हैं यहीं पे। आगे चलो, आगे लगाएंगे। तो आ चुके हैं बंसी वट, और ये पड़ेगा भांडीर वन के पास में। और आपको सुनाते हैं बंसी की धुन, हमें सुनाई देगी तो दिखाते हैं आपको नज़ारे। ये कुछ सीन है बंसी वट का। मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ यहाँ पे अंदर। ये देखिए भगवान कृष्ण की बंसी की आवाज़ आती है, ऐसा बताते हैं, और बहुत से श्रद्धालु सुनते हैं। ये देखिए, ये जैसे रमण रेती में रज है, वैसी बंसी वट की रज है। और ये जो वृक्ष है बड़ का, इसमें से बंसी की आवाज़ आती है। तो सुन के आपको बताते हैं आती है कि नहीं आती है। आ रही है आवाज़? आ रही है आवाज़? नहीं आ रही? और ये क्या सुंदर आपको दृश्य दिखाई देगा। देखिए, ये देखिए प्रसाद वितरण होता हुआ, प्रसादी लेते हुए। तो यहाँ पे प्रसाद वितरण हो रहा है। विदेशी पर्यटक आए हुए हैं, बहुत सारे विदेशी भक्त, पर्यटक नहीं बोल सकते, भक्त बोल सकते हैं। चंदन लगा रखा सबने। और आगे है बहुत ही सुंदर भगवान श्री कृष्ण और राधा जी, ये देख सकते हो। ये देखिए, जय हो भोलेनाथ। बंसी वट वाले चलो। तो ये मंदिर है बंसी वट का। और भगवान श्री कृष्ण, विष्णु भगवान की ये सुंदर सुंदर प्रतिमाएं बहुत ही शानदार दिखाई देती हैं। प्रसाद वितरण, चावल। जय श्री राधे। तो ये था पूरा बंसी वट, बहुत ही सुंदर जगह है। ये देख सकते हो, भोजन किया करते थे इसी वट के नीचे बैठकर श्री कृष्ण अपने सखाओं के संग भोजन किया करते, इसलिए यहाँ के साधु संतों को भोजन कराने व अच्छे फल की प्राप्ति होती है। यह वही बंसी के संबंध से गोपाल सहस्त्र नाम का उल्लेख है आता है, जो बंसी वट के नीचे बैठकर गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ करता था। जो नेत्रों को श्री कृष्ण में दर्शन प्राप्त हो जाते हैं, इसलिए फिर जब पाठ कर आदि के पत्ते आदि ना तोड़े बंसी वट। तो यहाँ पे लिखा हुआ है और रज पूरी यमुना जी की, और लोग सुनते हुए बंसी की आवाज़।
यहाँ पे बंसी भी बिक रही थी बाहर, और विदेशी भक्त आए हुए हैं बहुत सारे। दोस्तों ये है बंसी वट का जो वृक्ष जिसमें से बंसी की आवाज़ आती है, पर मेरे को नहीं आई और आनंद जी को भी नहीं आई, और 2-4 लोग थे उनको नहीं आई। एक लड़के को आई थी आवाज़, बोल रहा था, शायद उस पर कृपा हो भगवान श्री कृष्ण की। हमें तो आवाज़ नहीं आई आवाज़? मेरे को आवाज़ तो नहीं आई, बट कुछ लोगों ने बोला कि बहुत कंसंट्रेशन सुनना पड़ता है उसके बाद आती है, तो मे भी अगली बार हम देखेंगे इस चीज़ को। तो ठीक है, बस आखिरी बात की बहुत अच्छा लगा आज आपके साथ घूम के। मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस चैनल को फॉलो करें और भरतपुर राइडर को बढ़ाने में सहयोग करें। थैंक यू। तो ये था अपना यहाँ का बंसी वट का ब्लॉग। तो आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, और जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर। फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग पे, तब तक के लिए हर हमारे राधे राधे। आवाज़ तो नहीं आती बंसी की? आती है, हमें तो आई ना है। क्या? एक कान बंद करो, देखो। एक कान बंद करके दोबारा आ जाएंगे। क्या बंसी वाले की जय, बोल श्री राधे, बोल वहाँ के बिहारी लाल की जय। तो ये था बंसी वट, और बड़ा अच्छा लगा यहाँ पे आके। शांति प्रिय इलाका है। अब पब्लिक जैसे जैसे जानने लग गई है, तो देखो गाड़ी भी खड़ी है, जैसे सोशल मीडिया के थ्रू पब्लिक को मालूम पड़ता है। तो किसी किसी को आवाज़ आती है, वो बता रहे थे यहाँ के एक कान बंद करो, आवाज़ आएगी आपको। तो आई होप आपको यहाँ की जानकारी अच्छी लगेगी। अभी निकलते हैं यहाँ से और फिर मिलते हैं अगली जगह, अगली लोकेशन पे, नए ब्लॉग में। तब तक के लिए हर हर महादेव।